बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब चैनल मिस्त्री सुभान शेख। उम्मीद करते हैं कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश रखे। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही बेहतरीन वीडियो है। आज हम आपको दिखा रहे हैं बेहतरीन गेट की डिज़ाइनें और ग्रिल की डिज़ाइनें के खिड़कियों में कैसे लगाई जाती है। विंडोज़ की डिज़ाइनें, डोर की डिज़ाइनें, गेट और ग्रिल की डिज़ाइनें और बहुत सारे बेहतरीन बंगलों की डिज़ाइनें आज हम आपके सामने रखते हैं। आप ये वीडियो पूरा देखें और हर किस्म की डिज़ाइन ज़रूर देखें। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो है और आप लाजमी देखें।